एक हाथों को नीचे, गहरी सांस लें, बिना छोड़े। हाँ, अगेन बिना छोड़िए। हाँ, अगेन बिना छोड़िए। कमर में कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। सीधे हो जाए, गहरी सांस लें। हाँ, रिलैक्स। ठीक है। इसे दर्द ना इसे किसी से ऐसे करा सकते हैं, किसी के साथ आप इस उंगल को कैसे आप रखेंगे, ये कैसे चेक इस पोजीशन पे करेंगे आप। ठीक है, ये एक्सरसाइज करेंगे, एक एक्सरसाइज से यहाँ रखेंगे इसको। ठीक है, और लेफ्ट और राइट बेंड करेंगे आप। और कीजिए, और अगेन। ठीक है, आप ऐसे होल्ड करेंगे चेस्ट पर, रिलैक्स, अगेन इस साइड और दूसरी तरफ चेस्ट में होल्ड करेंगे। ठीक है, ठीक है, गर्दन को सीधा रखिए। ठीक है, इसलिए जो एक्सरसाइज है वो है, इसमें मैंने आपको एक ऐसे ऐड किया, 5 सेकंड तक होल्ड करेंगे, वापस आएंगे। ठीक है, अब फिर स्टेप कौन सी बताइए मैंने आपको, हाथ पीछे करके पता करते हैं, यहाँ हाँ एकदम स्ट्रेट सीधा। हाँ ठीक है, हाँ साइड बेंड हो, इस साइड 5 सेकंड तो रोकिए, इस साइड आएंगे। हाँ ठीक है, और एक सीधा बैठ बैठा था वो बैठे उसको। ठीक है, दोनों हाथों को पैर नीचे ऐसे दबा लेंगे, स्ट्रेट बैठ जाइए तरीके से। ठीक है, और पाँच सेकंड दोनों साइड के लिए एक्सरसाइज जी स्टार्ट। ये 3 एक्सरसाइज है जो कंटिन्यू कीजिए, ठीक हो जाए। प्रॉब्लम आ रहा है स्पाइन का, इस मसल की इस इधर की टाइट है, ये पुल हो जा रही है, तो यहाँ पे एक एक्स्ट्रा एंगल की वजह से पेशेंट आ रहा है, तो ये दर्द आपको हो रहा होगा, ये प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा होगा। किधर झुक रहा था, पीछे है, खड़े से गहरी सांस लेंगे और आगे जाइए थोड़ा सा। हाँ ऐसे मेल कर रही है उसको। ठीक है, ठीक है बेटा, आपको ट्रैक